हेलो गाइस, हम लोग सिलापत्थर में गाड़ी बनाने के लिए आया था, जो कि आप लोग देख सकते हैं ये सिलापत्थर का है। और हम लोग यहाँ में ये पत्ती को बुशिंग चेंज करने आया था। हमको इतना अच्छा से नाम तो पता नहीं है। हमें देख सकते हैं ये लोग पूरा चेंज किया, हम लोग को लूट दिया है गाड़ी। इसका मोबिल भी डाउन देने के लिए बाकी है अभी भी। और हम लोग कौन कौन आया था उसको भी आपको दिखा देगा। यहाँ में देख सकते हैं उस्ताद जी और ये हम लोग का पास आया था। मूड खराब, इसका मूड खराब हो गया, दिन भर से बेटा है बोल के हम बोला ही था इसको। यहाँ में देख सकते हैं इसको भी चेंज कर रहे हैं। और ये है उस्ताद जी, बेचारा का पूरा मूड खराब हो गया हो। इसको भी अभी 10 लगाया है। नहीं लगाए गाइस, मेरा बहुत लंबा चुना लग गया इसको, बहुत बड़ा। इसको भी अभी इसमें नोट लगाने के लिए बाकी है। ये पीछे का काम तो पूरा हो गया गाइस। अभी हम लोग को एक बम्पर और एक बैग डाला चाहिए था, तो कि देख सकते हैं कुछ इस तरह है, लुक आ रहा है। अभी बम्पर नहीं है तो लुक मज़ा नहीं आ रहा है। और हम लोग अभी आपका है सिलापत्थर में, तो अभी इसको बना के और जाएगा। अभी आपका मोबिल डाउन देने के लिए बाकी है। देख सकते हैं इधर मोबिल गिरा हुआ है। तो ये हम लोग का टाटा इंजन ऑयल, ये है टाटा इंजन ऑयल। और हम लोग गाड़ी का लुक भी देख सकते हैं कुछ इस तरह है। इधर का जगह है, ये नज़ारा देख सकते हैं। ये जगह का भी आप लोग विजिट किया होगा। यहाँ में कुछ इस तरह से जैक लगाया है। इधर भी देख सकते हैं क्या मॉडिफिकेशन करके जैक लगा दिया है। ये हम लोग का पुराना इंजन ऑयल, सब नया नया टायर है गाइस, BKT का।